पहाड़ों का जो पत्थर तोड़ने वाले लोग हैं वो भी बड़े बाअसर हैं। इस्लामाबाद की जो मारगला हिल्स हैं, इन इस्लामाबाद की मारगला हिल्स में जो स्टोन क्रशिंग होती है और बारूदी मवाद से धमाका करके जो पत्थर तोड़ा जाता है और सीमेंट फैक्ट्रियों को फ़रोख्त किया जाता है, तो इस पर हमने कुछ साल पहले जियो न्यूज़ पर कैपिटल टॉक में आवाज़ उठाई, तो सुप्रीम कोर्ट ने उसका नोटिस लिया और कुछ हेयरिंग हुई और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने मारगला हिल्स में स्टोन क्रशिंग पर पाबंदी लगा दी। ये पाबंदी अभी तक बरकरार है, लेकिन स्टोन क्रशिंग यहाँ पे हो रही है। आप यहाँ इस्लामाबाद से निकलें और यही जो